Now next one, again same program, how to performing addition of two integer numbers. In previous example, what is the problem with previous examples? Previous examples ke case mein every time same result is true, every time 10 plus 20 equals to 30. But if you want to adding different numbers during different executions, then in case mein input read karo dynamically from keyboard. Then how to creating dynamic applications for performing additions. In that case, again same steps follow karenge. First step, declaring all required variables. So again, addition ke respect mein number of required variables kitne hai? There are three variables, two inputs variables something x, y, or another variable something result or maybe z, like that. Next step, something clearing the screen. Screen ko clear karne ke liye use kya karoge? CLR, SCR. Generally CLR, SCR koi logics ka part nahi hai. CLR aur SCR, CLR, SCR and get CS. It is only understanding point of views. You can write or you cannot write. If you require, you place it, else remove it. Main isko logic ka part considering karu, isliye only straightforward rules explain karenge iske isme. Next one, some output devices, monitor window, like that. In that case, second step मैंने note कराया था, performing or reading inputs from a keyboard. तो इस केस में input variables कितने? There are two input variables x and y. Inputs read करने के लिए use करेंगे scanf function, scanf %d%d. Total inputs कितने required है? There are two inputs, address of x comma address of y. इस टाइप से डायरेक्टली इनपुट डेटा रीड करोगे, देन रन टाइम पर डायरेक्टली इस प्लेस पर कर्सर ब्लिंक तो करेगा, लेकिन यूजर के पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं करंटली किस टाइप का एक्शन परफॉर्म करना है. तो इसके रिस्पेक्ट में यूजर को गाइडलाइंस प्रोवाइड करने के लिए डेटा रीड करने से जस्ट पहले मैसेज डिस्प्ले कराएं. फॉर एग्जाम्पल, इन एटीएम मशीन के केस में कार्ड स्वैप करने के जस्ट बाद मीन्स आपको सो गया था सम टेक्स्ट बॉक्स फॉर एंटरिंग योर पिन कोड. बट सपोज सम अननोन यूजर और अननोन पर्सन, अगर उसको पता नहीं किस टाइप में से इसके साथ इनपुट बॉक्स के साथ अगर स्पेस पर डिस्प्ले ना किया जाए एंटर योर पिन, देन कभी भी किसी न्यू यूजर को पता चलेगा मीन्स किस टाइप का एक्शन परफॉर्म करना है. मीन्स इस प्लेस पर बैलेंस फिल करना है, बैलेंस डिटेल्स फिल करना है, रिक्वेस्टेड अमाउंट और पासवर्ड. मीन्स इसलिए यूजर्स को गाइडलाइंस प्रोवाइड करने के रिस्पेक्ट में प्रोवाइड क्या करें, सम आउटपुट मैसेज रिगार्डिंग दैट. तो इस केस में वन मोर केस, स्कैनएप के थ्रू डेटा सिंगल स्कैनएप में भी रीड करना पॉसिबल और सेपरेट स्कैनएप के थ्रू भी रीड करना पॉसिबल. बिफोर रीडिंग इनपुट्स वी आर डिस्प्लेइंग सम इन आउटपुट मैसेज फॉर गाइडलाइन पर्पज. तो इस केस में मैसेज डिस्प्ले करा रहा हूं प्रिंट एफ Enter first number. Total कितने numbers required हैं? Two numbers. Then scanf. दोनों inputs में one by one read कर रहा हूँ. Scanf %d address of x. तो first time जो भी number enter करें, number किसमें से आने वाला? Location of x. After that reading second input. Second input के respect में again display कराएंगे something. Print f enter second number. Again second number read करें by using scanf. Next time previous case में already value x के लिए read करा चुके, next time value किसके लिए read होगा? For variable y, address of y. Then next one, first step क्या, declaring required variables, reading inputs from a keyboard by using scanf function or some guideline message to the user as a printed by printf. Next one, applying processing logics. Processing logics same होंगे, result equals to x plus y. Next one, लास्ट स्टेप डिस्प्लेइंग रिजल्ट्स. तो रिजल्ट्स को डिस्प्ले कराने के लिए अगेन यूज करोगे एज अ प्रिंटएफ फंक्शंस लाइक दैट %d प्लस %d इक्वल्स टू %d देन डिस्प्लेइंग
value of x, comma value of y, comma value of result, like that way. Then closing body of main functions, like that. Again इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन टेस्ट करते हैं. Then जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो तो एग्जीक्यूशन अगेन ऑलवेज स्टार्ट कहां से होगा, फ्रॉम बॉडी ऑफ हेडर ऑफ द मेन. जैसे मेन फंक्शन एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हुआ, मेन फंक्शन के ऑल लोकल वेरिएबल्स क्रिएट होंगे अगेन इनसाइड स्टैक मेमोरी, इनसाइड स्टैक मेमोरी. हाउ मेनी वेरिएबल्स आर रिक्वायर्ड टू द मेन, देयर आर 3 वेरिएबल्स x, y और रिजल्ट. देयरफॉर दिस लोकेशन विल बी रिजर्व्ड इनसाइड स्टैक टू द मेन फंक्शंस. दिस सेकेंडरी लोकेशन करेंटली कंसीडर होगा या रिजर्व्ड टू द मेन. मेन के रिस्पेक्ट में जैसे ही एग्जीक्यूशन कंट्रोल ब्लॉक में एंटर होगा इन दैट वन, इस केस में मार्क्ड एज वन सीक्वेंस नंबर 2, देन इस डिक्लेरेशन के अकॉर्डिंग स्टैक मेमोरी के अंदर टोटल 3 वेरिएबल्स क्रिएट होंगे, वेरिएबल एक्स, वाई एंड रिजल्ट, सेम एज प्रीवियस एग्जांपल्स. बट इनिशियल वैल्यू ऑफ एक्स इज गार्बेज, वाई इज ऑल्सो गार्बेज, रिजल्ट इज ऑल्सो गार्बेज. After that, next statement will be executed printf. Printf का working क्या? Simply message को display करना है. Message का print हो on the monitor window. तो monitor के case में currently display हो जाएगा enter first number. इस जैसे इस program का execution start हुआ, user के पास initially एक information होगा इस किस type का operation perform करना है, like that way. Then उसके बाद नेक्स्ट कंट्रोल कहां है, आफ्टर प्रिंटिंग मैसेज देन कंट्रोल कहां सेंड ऑन द नेक्स्ट स्टेटमेंट स्कैनएफ. स्कैनएफ का वर्किंग क्या है, रीडिंग सिंगल इनपुट्स और सिंगल नंबर फ्रॉम अ कीबोर्ड. तो कीबोर्ड के रिस्पेक्ट मैंने पेस्ट किया समथिंग वैल्यू एज 10. अगर आपको 10 और 20 का एडिशन परफॉर्म कराना तो x का वैल्यू एंटर करें 10. अगर 5 और 15 का एडिशन करा देना, x का वैल्यू प्रेस करो 5. इस केस में रन टाइम पर डिसाइड करना पॉसिबल है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x, what is the value of y. In that case value of x is entered as 10, therefore 10 is assigned in place of x. Now this value is replaced by 10. Next one, after that scanf ke just for chance case khulega next statement at fifth level, again printf, then next time again print hoga enter second number, enter second number. Next time, then cursor का blink करें on the next statement. उसके बाद control का send होगा after printing this message on the next statement as a 6. Next time chance मिलेगा scanf function को, तो scanf function फिर से data read करें plus a reading input enter and in place of location y. तो next time, sorry, press किया something 20. Now 20 is assigned to the variable y. इस केस में x और y के वैल्यूज कैसे हैं, स्टैटिक फिक्स्ड और डायनेमिक. डायनेमिक बिकॉज ये x y के वैल्यूज केस में केवल सोर्स कोड को देखकर बताना पॉसिबल नहीं, करंटली किस नंबर के लिए ऑपरेशंस परफॉर्म हो रहा है, क्योंकि ऑपरेशंस के रिस्पेक्ट में इनपुट्स रन टाइम पर रीड हो रहा, नॉट अ फिक्स्ड. इसलिए एवरी टाइम एग्जीक्यूशन टाइम पर डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू एंटर कराकर डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करना पॉसिबल है फॉर डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स. नेक्स्ट वन, उसके बाद चांस किसको मिलेगा, सेवेंथ स्टेटमेंट है रिजल्ट इक्वल्स टू एक्स प्लस वाई. अगेन मेमोरी के अंदर करंटली एक्स का वैल्यू फाउंड हो रहा है 10, देयरफॉर एक्स इज रिप्लेस्ड बाई 10. वाई के प्लेस पर फाउंड हो रहा है 20, देयरफॉर वाई इज रिप्लेस्ड बाई 20. फाइनली इस एक्सप्रेशन का रिजल्ट क्या आएगा, 30. नाउ दिस एक्सप्रेशन इज रिप्लेस्ड बाई 30, देन दिस वैल्यू 30 इज असाइंड टू द वेरिएबल रिजल्ट. Now value of result becomes 30. Clear? Next one. After that displaying result, जब printf functions के through next statement act होगा at 8th sequence numbers, 8th case में chance case होगा printf को, तो x के place पर replace करेंगे x का value, y के place पर y, result के place पर result. तो x, y और result के place पर replace क्या हुआ, 10. y is replaced by 20. Result is replaced by 30. Now first percent is again replaced by 10.
first percent is replaced by first input 10, plus के place पर plus रहेगा, second percent के place पर replace होगा second argument 20, third percent is replaced by third argument is 30, now percent again replaced by third argument is 30, then finally is string के अंदर message क्या write होगा 10 plus 20 equals to 30, then result is 10 plus 20 equals to 30. This is the output of this case. In that case, source code के basis पर कभी भी किसी भी person के लिए observe करना possible किस number का addition perform रहा है. अगर इस program को 10 time execute कर दो, every time x और y के different different values place करना possible है. Clear है? Therefore, it is dynamic program. Next one, previous case में expression write किया था x plus 1, sorry x plus y. अगर इसके प्लेस पर इससे परफॉर्म किया हुआ एडिशन, अगर एडिशन के प्लेस पर सबट्रैक्शन परफॉर्म करना है तो सबट्रैक्शन के रिस्पेक्ट में रिक्वायर्ड क्या हुआ, सेम नंबर ऑफ इनपुट्स सेम वे देन फाइनली. एक्सप्रेशन में से सबट्रैक्शन परफॉर्म करने के लिए प्लस के प्लेस पर यूज करेंगे माइनस ऑपरेटर. अगर आपको मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना है तो मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में प्लस, इन प्रीवियस केस अगर यहां सबट्रैक्शन परफॉर्म करा रहे तो आउटपुट के रिस्पेक्ट में सिंबल कौन सा डिस्प्ले कराना चाहेंगे, माइनस सिंबल. देयरफॉर इट इज लाइक दैट. अगर मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना तो माइनस के प्लेस पर यूज करेंगे एस्ट्रिक और मल्टीप्लाई साइन, देन इस केस में परफॉर्म क्या हुआ मल्टीप्लाई ऑपरेशन. सेम है डिवीजन परफॉर्म करना, डिवीजन ऑफ टू नंबर, देन दिस ऑपरेटर कैन बी रिप्लेस्ड बाय डिवीजन. इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करना पॉसिबल है बाय यूजिंग सेम कोड और सेम लॉजिक्स. क्लियर?